हाईवे के अंदर, फिर वापस आना है हमको। वीडियो की क्लैरिटी कैसे है बताना, वीडियो क्वालिटी, क्योंकि ये पहला वीडियो है मेरा इस कैमरे पर। एक बार चन्ना भाई है यहाँ पर, उनको लेकर निकलेंगे भाई। लगा होगा बढ़िया। कहाँ जाएंगे? स्टार्ट करता लो। लाइक शेयर कमेंट फटाफट भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो। और ये सब जो है आपके ही लिए है, आपका सपोर्ट चाहिए बस हमको वीडियो बनाने के लिए। शटर नहीं नहीं ऑन है। यहाँ क्लोज नहीं ना चाहिए ये भाई लोग जो है बहुत ज़्यादा लेट कर रहे हैं यार। पकड़ना। निकलो भाई, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा, निकलो यहाँ से जल्दी जाते। अभी यहाँ से भाई स्लो क्यों जा रहे हैं मेरे को, मैं यही चार्ट वीडियो ये देखो इस भाई की गाड़ी है, ये R15 V3 वसीम। गाइस कोरोना की वजह से जो है अंदर जाना अलाउ नहीं है कॉलेज के अंदर, जो फंक्शन था वो देखना अलाउ नहीं है।
मॉर्निंग डेली वीडियो खिलाते रहते हैं हम लोग, और अपने फ्रेंड फैमिली के साथ। भाई को कहते हैं बाय और निकलते हैं हम भी। भाई लोग बाय बोलो, बाय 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 बाय।